नमस्कार फ्रेंड्स, नॉलेज ओडिशा आज जानिबा पॉपुलेशन वाइज सबुठ बड़ जिला गंजाम विषय। यही जिला बंगोपसागर कूल अवस्थित। यार क्षेत्रफल 8070 किलोमीटर स्क्वायर और 5th पोजिशन रही। या 1 एप्रिल 1936 एक जिलार मान्यता पाइला। यही जिलार हेडक्वार्टर रही छत्रपुर टाउन। यही जिला आंध्र प्रदेश राज्य बॉर्डर शेयर करथुवा बेले गजपति, कंधमाल, नयागढ़, खोर्धा और पुरी जिला सह जिला बॉर्डर शेयर करुछि। 2011 सेंसस अनुसार यह जिलार मोट पॉपुलेशन 35,29,031 थिला बेले या पॉपुलेशन वाइज फर्स्ट पोजिशन रही। यही जिलार एवरेज लिटरेसी रेट 71.9% थिबा बेले मेल लिटरेसी रेट 80.99% और फीमेल लिटरेसी रेट 61.13% अटे। यही जिलार सेक्स रेशियो 983 फीमेल्स पर 1000 मेल अटे। यह जिले मोट 3टी सब डिविजन, 22टी ब्लॉक, 23टी तहसिल, गोटे म्युनिसिपालिटी, गोटे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, 16टी एनएसी और 35टी पुलिस स्टेशन अच्छी।